नमस्ते दोस्तों। जैसे कि हम सभी जानते हैं, मौसम के बदलने पर या फिर सर्दी का मौसम आने पर सर्दी खांसी हर घर में पाए जाने वाली बीमारी है। वैसे तो सर्दी खांसी शुरू होने पर आजकल हम लोग तुरंत दवाई लेना शुरू कर देते हैं, पर कुछ घरेलू उपचार के साथ साथ अगर हम कुछ बेसिक एक्यूप्रेशर पॉइंट्स भी करते हैं तो हमें इसका अवश्य लाभ होगा। तो चलिए जानते हैं कुछ बेसिक एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में। पहला जो पॉइंट मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आता है हमारे नोज के एग्जैक्ट कॉर्नर वाला पॉइंट। ये इसको हमें इस तरीके से प्रेस करना है। अगर प्रेस नहीं कर पाते हैं तो हम इस तरीके से अगर मसाज करेंगे तो भी हमारा जो ब्लॉक हुआ नोज है वो तुरंत ही खुल जाएगा। दूसरा जो पॉइंट्स है वो आता है एग्जैक्ट हमारे नाक के नीचे वाला हिस्सा जो लिप्स को ज्वाइन करता है। उसको इस तरीके से हमें क्लॉकवाइज 2-3 मिनट तक प्रेस करना है। सबसे मेन और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो हमारे छाती के दोनों हिस्सों को जहाँ जोड़ता है वो पॉइंट एग्जैक्टली देखो यहाँ पे आएगा। उसको भी हमें क्लॉकवाइज 2-3 मिनट तक इस तरीके से प्रेस करते रहना है। ये हमारे छाती में जमा हुआ कफ के लिए बहुत ही अच्छा पॉइंट्स है। इससे हमें कफ में तुरंत राहत मिलेगी और सर्दी में भी राहत मिलेगी। उसके बाद वाला पॉइंट जो मैं हमेशा बताती हूँ, पेन किलर पॉइंट, जो फर्स्ट फिंगर और थंब के बीच में आता है। इसको भी हमें इस तरीके से प्रेस करना है। इसके बाद हमारे हैंड्स और शोल्डर को जो जॉइंट करता है एल्बो के हिस्से वाला पॉइंट्स, ये इसको भी हमें इस तरीके से प्रेस करना है। और सबसे लास्ट और आसान तरीका, हमारे जो नाखून के आगे वाला हिस्सा होता है, ये सर्दी खांसी के ऊपर बहुत ही अच्छा इफेक्ट करता है। बहुत ही अच्छे पॉइंट से ये, इसको हमें इस तरीके से दबाना है। अगर हमें दबाना पॉसिबल नहीं तो एक आसान तरीका मैं आपको बताना चाहूँगी। हमारे घर में इस तरीके के क्लिप्स हर घर में पाए जाते हैं जो हम कपड़ों के ऊपर लगाते हैं। उन्हें हमें नाखून के एग्जैक्ट नाखून के ऊपर इस तरीके से लगाना है। एक बात ध्यान रखिए दोस्तों, इसको लगाते वक्त आप लोग आराम से लगाना और 2-3 मिनट के बाद आपको इसे निकाल देना है। और आप ये चीज दोनों हाथों के ऊपर कर सकते हो। निकालने के बाद आपको यहाँ पे इस तरीके से मसाज करना बहुत ही जरूरी है। ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, ये आप लोग घर में आसानी से कर सकते हो। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, आरोग्यम धन संपदा।